एंड वेलकम टू कॉकटेल कुकिंग। आज हम बनाएंगे गर्मा गर्म क्रिस्पी भजिया। ये मुंबई का कॉमन स्ट्रीट फूड और बढ़िया स्नैक्स है, तो आप लोग इसे ज़रूर बनाएं। ये अमेजिंग भजिया बनाने के लिए हमें चाहिए 2 से 3 मीडियम साइज़ की बारीक स्लाइस की हुई प्याज, 2 आलू इस प्रकार से मोटे चॉप्ड किए हुए, हल्दी पाउडर, नमक और 1 कप जितना बेसन। तो चलिए जल्दी से इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले आप एक बाउल में बारीक स्लाइस की हुई 2 से 3 मीडियम साइज़ की प्याज ले लें। अब हम इसमें ऐड करेंगे रफली चॉप्ड आलू, जिसे हमने फाइन चॉप्ड नहीं किया है, रफली चॉप्ड किया हुआ है और थोड़ा मोटा काटा है। नमक इसमें ऐड कर दे स्वाद अनुसार। अब हम इसमें डालेंगे 1 टीस्पून जितना हल्दी पाउडर। पूरी भजिए के बैटर के लिए हमें 1 कप जितना बेसन चाहिए होगा, जिसे हमने एक साथ नहीं डालना। हाफ कप जितना आप इसमें बेसन ऐड करें और थोड़े से पानी डालते हुए अपने हाथों की या चम्मच की सहायता से आप तमाम चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला लें। लेकिन इंडियन खानों में जब तक आप अपने हाथों का इस्तेमाल ना करें वो जायका नहीं आता। फिर हम इसमें डाल देंगे आधा कप बेसन और यानी टोटल हमें इसमें 1 कप बेसन चाहिए होगा। ज़रा से पानी डाल के आप इसे अच्छी तरीके से मिला लें। भजिए में हमने प्याज के साथ साथ आलू भी डाला है, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। जैसा कि आप देख सकते हैं भजिए का बैटर अब हमारा बनकर तैयार है। अब हम इसमें एक थोड़ा सा ऑप्शनल स्टेप करेंगे। आप चाहें तो कर सकते हैं। कुछ लोग भजिए में हरी मिर्चें काट के खाना पसंद करते हैं, लेकिन ये ऑप्शनल स्टेप है। आप चाहें तो काट के डाल सकते हैं, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं। बिना किसी एक्स्ट्रा मसाले के आपकी सिंपल और बेस्ट भजिया बनकर तैयार होगी, आप मेरा यकीन करें। सिर्फ और सिर्फ हल्दी और नमक के साथ आपको इसे बनाना है। अब बढ़ते हैं हमारे सेकेंड स्टेप की तरफ, जो है फ्राइंग। उसके लिए आप तेज़ आंच पर कढ़ाई में तेल गरम कर लें अच्छी तरीके से। तेल भजिए के लिए बहुत ही ज़्यादा गरम होना चाहिए। जैसे तेल बहुत अच्छे से गरम हो जाए, हम उसमें चम्मच की सहायता से एक के बाद एक भजिया डालते चले जाएंगे। आप चाहें तो अपनी हाथों की सहायता से भी तेल में भजिया डाल सकते हैं, जैसा आपको ठीक लगे। हमने इसके बैटर में ज़रा भी कोई ज़्यादा पाउडर मसाले नहीं डाले, ना ही कोई बेकिंग पाउडर डाला है। उसके बगैर भी ये जो है भजिया बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और फुली हुई अच्छी बनेगी। जैसा कि आप देख सकते हैं, एक साइड से जैसे ये भजिया पक जाए आप उसे पलटा दें। बस झटपट से बनकर तैयार हो जाती है। ज़रा भी कुछ ज़्यादा मेहनत आपको करनी नहीं पड़ती। बहुत ही इजी, सिंपल, बेस्ट रेसिपी है भजिया बनाने की। और इतना मुबारक महीना रमज़ान का चल रहा है, तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करें। और बारिश के मौसम में भी गर्मा गर्म चाय के साथ अगर गर्मा गर्म भजिया हो जाए तो उसका मज़ा ही कुछ और होता है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक और शेयर करें। और भी ज़्यादा मज़ेदार, इजी, सिंपल, बेस्ट ऑथेंटिक रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि आपको इस चैनल की नोटिफिकेशन मिलती रहे। खाइए, खिलाइए, दुआओं में याद रखिए।